हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करते हैं सूखी खांसी की। सूखी खांसी वो खांसी जो आदमी खांस खांस के हाँफ जाए लेकिन बलगम ना निकले और खांसी से बहुत परेशान हो। ऐसी खांसी के लिए ये रामबाण नुस्खा है। एक अनार लें, उसके छिलके यूज़ करने हैं। थोड़ी से सुखा लें 1-2 दिन छाया में। उसके बाद उनको मिक्सी में दरदरा पीस लें और उसके अंदर 15-20 काली मिर्च दरदरी पीस लें। अब इन दोनों को सूखी कढ़ाई में बिना तेल बिना घी गरम करें, हल्की आंच पे तब तक गरम करें जब तक अनार के छिलके का रंग ना बदल जाए और भुना हुआ दिखे और उसका पानी सारा जल जाए, सूख जाए। अब इस सूखे हुए पाउडर को किसी कांच के जार में, एयर टाइट जार में सुरक्षित रखें। फ्रिज में बिल्कुल ना रखें, किचन में रखें। चाहे 1-2 दिन बाद धूप दिखाते रहें। अब ये लेना कैसे है? जब खांसी उठती है 2 चुटकी हथेली पर रखें और आधा चम्मच मिश्री कूट के उसमें मिला लें और फाँक लें। निगलना नहीं है, चूसना है। गले में चूसते रहें, गले में लगता रहेगा, खांसी रुक जाएगी। ऐसा दिन में 2-3 बार कर सकते हैं और 10-12 दिन तक यूज़ करें तो सारा बलगम ठीक हो जाता है। सूखी खांसी प्रॉपर ठीक हो जाती है। अगर फिर भी ना ठीक हो तो अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों से लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद। थैंक यू।